नमस्कार दोस्त, हम डॉक्टर मुर्दोज आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें। तो आइए, बच्चा हो या स्त्री हो या पुरुष हो, किसी को इस ठंड के मौसम में सर्दी लग गया हो, उन लोगों को खांसी हो गया हो, जो खांसते खांसते सीना दर्द करने लगता है, बहुत ज़्यादा बलगम हो गया हो, खांसी इतना तेज़ आती है कि खांसते खांसते सीना में दर्द होने लगता है, आँख से आंसू गिरने लगता है। जिन लोगों को बहुत खांसी से परेशानी है तो उन लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन लेकर आया हूँ, जो भीजल मिक्सचर सिरप है। ये देख लीजिए, भीजल मिक्सर सिरप है। इसको एक ढक्कन सुबह और एक ढक्कन शाम लेना है। इस भीजल मिक्सर से आपका खांसी पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है। अगर बच्चा है तो उसको 5 ml सुबह शाम देना है। अगर पुरुष है तो उन लोगों को 15 ml देना है, सुबह शाम लेना है। इससे सर्दी और ठंड के मौसम का खांसी या कफ निवारण पूर्ण रूप से ठीक करता है। तो इस तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय